बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम दोस्तों मैं हूं मोहम्मद इमरान टीवी चैनल के साथ। दोस्तों आज मैं आपके लिए एक ऐसी वीडियो लाया हूं जिसको देखकर आप यकीनन बहुत खुश होंगे और अगर आप कोशिश करेंगे तो उस वीडियो से आप कुछ हासिल भी कर लेंगे। दोस्तों ये एक वेबसाइट है, ये वो वेबसाइट है जो कि लोगों को फ्री में चीजें प्रोवाइड करती है। तो दोस्तों अब यहाँ पर फ्री की चीजों से सवाल ये पैदा होता है कि ये सब की सब चीजें फ्री में देती हैं तो इनको क्या फायदा। तो दोस्तों ये अपनी कंपनी की एडवर्टाइजमेंट के लिए एक मेरिट की बुनियाद पर जो है ना वो आपको गिफ्ट प्रोवाइड करती है, जिनका आप अपने चैनल के अंदर रिव्यू करेंगे। दोस्तों वैसे तो बहुत सी कंपनीज ऐसी ऑफर्स दे रही हैं, लेकिन इन ऑफर्स से जो बड़े यूट्यूबर्स होते हैं उनको तो ये चीज मिल जाती है, लेकिन छोटे यूट्यूबर्स के लिए मसला होता है कि उनको कोई भी गिफ्ट देने के लिए तैयार नहीं होता। तो ये अपॉर्चुनिटी ऐसे समझ लें कि आप छोटे यूट्यूबर्स, मेरे जैसे छोटे यूट्यूबर्स के लिए ही है। दोस्तों इसमें आपको करना ये होता है कि आपको पॉइंट्स अर्न करने होते हैं। पॉइंट्स अर्न करने के बाद उनका एक लिमिटेड टारगेट होता है कि आप इतने पॉइंट्स अर्न कर लेंगे तो आपको फलां चीज गिफ्ट कर दी जाएगी, इतने पॉइंट्स अर्न कर लेंगे तो आपको फलां चीज गिफ्ट कर दी जाएगी। तो दोस्तों अब यहाँ पर यह भी सवाल आता है कि ये पॉइंट हम अर्न कैसे करेंगे। तो चलें दोस्तों सबसे पहले मैं आपको वेबसाइट का विजिट करवाता हूँ। ये दोस्तों ये है वो वेबसाइट जिसकी मैं आपको बात कर रहा हूँ। इस वेबसाइट में आप अपना अकाउंट बनाएं और पॉइंट्स अर्न करने, और पॉइंट्स अर्न करने के बाद आप गिफ्ट हासिल कर सकते हैं। तो दोस्तों मजे की बात यह है कि ये गिफ्ट इन गिफ्ट की जो लॉन्चिंग होनी है वो इसी मंथ की 8 से 9 डेट पर होनी है, 8 से 9 मार्च। तो 8 से 9 मार्च से पहले पहले जो आप पॉइंट अर्न कर लेंगे तो उस पॉइंट के हिसाब से आप उनको रिक्वेस्ट करेंगे गिफ्ट की, तो वो जो उनके वर्किंग डेज होंगे प्रोवाइड करने के, तो वो उन्हीं वर्किंग डेज के अंदर वो चीज आप तक पहुंच जाएगी। दोस्तों मैंने अपनी डिस्क्रिप्शन के अंदर लिंक दिया हुआ है, उस लिंक पर जैसे आप क्लिक करेंगे तो क्लिक करने के बाद एक रजिस्टर्ड फॉर्म खुल जाएगा। दोस्तों वो मेरा रेफर लिंक है, अगर आप मेरे रेफर के थ्रू बनाना चाहें तो आपकी मेहरबानी होगी। अदरवाइज अगर आप मेरे रेफर से नहीं भी बनाना चाहते हैं, डायरेक्टली बनाना चाहते हैं, तो आप डायरेक्ट ही बना सकते हैं। तो दोस्तों यहाँ पर आप फर्स्ट नेम देंगे, लास्ट नेम, यहाँ पर जो है पासवर्ड देंगे, ठीक है, और यहाँ पर ईमेल आईडी, यहाँ पर अपना फोन नंबर, डेट ऑफ बर्थ, और यहाँ पर मेल और फीमेल सिलेक्ट करेंगे, और यहाँ से अपने टी शर्ट का जो है साइज आपने मुंतखब करना है। उसके अलावा अपने सिटी का पोस्टल कोड और यहाँ से कंट्री सिलेक्ट करनी है, और यहाँ पर जो ये कीवर्ड आ रहे हैं ये इनको यहाँ पर एंटर करने के बाद आप रजिस्टर न्यू अकाउंट पर क्लिक करेंगे। इस पर क्लिक करने के बाद ये वेबसाइट जो है आपको ईमेल के अंदर एक लिंक देगी, एक्टिवेशन लिंक, वहां पर जाकर आपने एक्टिवेट के बटन पर क्लिक कर देना है। तो जैसे ही एक्टिवेट के बटन पर क्लिक करेंगे तो ये अकाउंट आपका एक्टिव हो जाएगा। तो चूंकि दोस्तों मैंने ऑलरेडी अकाउंट बना रखा है ये देखें मैंने ऑलरेडी अकाउंट जो है ना बना रखा है और ये 4 पॉइंट अर्न किए हैं, और ये 4 पॉइंट मुझे फ्री में ही मिले हैं। तो दोस्तों
पॉइंट अर्न करने का ये तरीका है। सबसे यहाँ पर लिखा हुआ है हाउ टू कलेक्ट पॉइंट्स, हम पॉइंट कैसे इकट्ठे कर सकते हैं। दोस्तों को फ्रेंड करने से आप ये कर सकते हैं। इसके अलावा भी यहाँ पर क्योंकि मैंने 3-4 पॉइंट अर्न कर लिए तो यहाँ पर अभी जो है ना मेरे लिए ऑप्शन नहीं है, वो होता है कि डेली पॉइंट्स का। यहाँ पर आप क्लिक करेंगे तो वो डेली के आपको 2 पॉइंट जो है 2 या 1 पॉइंट फ्री में दे देते हैं। तीसरा प्रोसेस का ये है कि ये उनके मिशन आप कंप्लीट करेंगे, यानी कि इन 4 मिशन में से एक सवाल पूछा हुआ होता है, जैसे ही आप उन सवाल का जवाब देंगे तो वो आपको 1 पॉइंट दे दिया करेंगे। तो इसी तरह से दोस्तों आप इस के पॉइंट्स अर्न कर सकते हैं। तो अब बात आती है कि कितने पॉइंट्स पर क्या चीज मिलेगी। तो यहाँ पर दोस्तों ये देख लेंगे, ये प्राइजेस में है। प्राइजेस में यहाँ पर ये पहले नंबर पे ये शर्टें हैं, दूसरे नंबर पे इलेक्ट्रॉनिक्स का सामान है। अब यहाँ पर ये ऊपर उनकी पॉइंट्स की लिस्ट दी हुई है कि यहाँ पर ये 1800 के टारगेट पर जाएंगे तो ये हमें मीडिया पेड या ये आईपेड जो भी है ये मिलेगा। उसके बाद ये इतने पॉइंट्स पर हमें हैंड फ्री मिलेगी, इतने पॉइंट्स पर ये हैंड फ्री मिलेगी, और ये सब प्रोडक्ट्स के ऊपर जो है वो पॉइंट्स लिखे हुए हैं कि कितने पॉइंट्स अर्न करने पर आपको क्या चीज गिफ्ट की जाएगी। ये देखें दोस्तों, लास्ट में जो है वो आईफोन 8 भी है जो कि आपको 4000 पॉइंट्स में मिलेगा। तो दोस्तों ये आप सब के लिए एक बेहतरीन मौका है कि आप इस वेबसाइट से जो है फ्री वे में गिफ्ट हासिल कर सकते हैं। तो चलें दोस्तों, अभी डिस्क्रिप्शन के अंदर जो लिंक दिया हुआ है उस पर क्लिक करें और अकाउंट बनाएं और उसके अंदर पॉइंट्स अर्न करने, लोगों को रेफर करें। जितने ज्यादा रेफर्स होंगे आपको उतने ज्यादा ही पॉइंट्स अर्न होंगे। दोस्तों उम्मीद करता हूं कि हमारी आज की वीडियो आपको पसंद आई होगी। अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई है तो इसको लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, और आपने अभी तक अगर हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल के आइकन पर प्रेस करें ताकि हमारी आने वाली हर नई वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके। शुक्रिया। इमरान टीवी को सब्सक्राइब कीजिए और बेल के आइकन पर प्रेस कीजिए ताकि हर आने वाली नई वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके।